डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ सी एच, यानी कि जिस अल्फ़ाबेट में सी और एच का प्रयोग किया जाता है या जहाँ पर डिजिट आता है, डिजिट नहीं अल्फ़ाबेट आता है, तो वहाँ पर आज हम वो सीखेंगे कि जैसे कि एक एग्जांपल, जैसे चेयर में हम कैसे लिखते हैं CHAIR, यानी कि फर्स्ट लेटर में, यानी कि एक एग्जांपल देखो पहले, साउंड ऑफ CH। ओके, जैसे हमने देखो लिखा है फर्स्ट में CH, ओके, AIR, यानी कि ये जो फर्स्ट लेटर में CH आ रहा है, आज हम उसके बारे में आज जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है, जिस अल्फाबेट में आता है CH, ओके, ये फर्स्ट है CHAIR यानी चेयर। उसके बाद में दूसरे नंबर पे हम देखेंगे चिन, CHIN, चिन। ओके, अगला लिखेंगे CHART, चार्ट। अगला CHALK, इसे कॉपी पे नोट डाउन जरूर करें ताकि आप इसे याद कर सकें। CHCHOP, CHAFF, CHANC, हाँ, ऐसे ही लिखो। आप अपने कॉपी पे नोट डाउन करो ताकि आप इसे कल आप याद कर सको। क्योंकि देखो बच्चों, वीडियो को देख के, क्योंकि हम वीडियो जब देखते हैं तो हम उसे ध्यान से तो जरूर देखते हैं, बट वो वीडियो फिर दोबारा नहीं देख पाओगे या दोबारा आप नहीं देखते। तो आप वीडियो देखो, चैनल को जरूर आप हमारे चैनल पे आएँ और अच्छी अच्छी जानकारी हम अपने चैनल पे अपलोड करेंगे। बट केवल एक वीडियो दिखाने का हमारा मकसद नहीं है। आप हमारे चैनल पे आएँ और देखें और एक सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारे और भी वीडियो आपको, इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आपको मिल सके। बेटा देखो डियर स्टूडेंट, एक ब्लैक बोर्ड पे लिख के मैं आपको समझा रहा हूँ और आप अगर उसे कॉपी पे नोट डाउन नहीं करोगे, लिखोगे नहीं, उसे पढ़ोगे नहीं, उसे याद नहीं करोगे, तो ये वेस्ट है। तो आई होप कि आप मेरी बात समझ रहे होंगे और कॉपी पे जरूर लिखें। अभी हॉलीडे, सबके स्कूलों में छुट्टियाँ अभी हो गई हैं, तो घर पे अभी यही तो टाइम है, यही टाइम है कि आप और स्टडी कर सकते हो और आप मेहनत करो ताकि आपके पेपर में अच्छे नंबर आए। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे आते हैं। फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ कि आज हम CH, यानी कि जिस अल्फाबेट में फर्स्ट लेटर में CH आता है, हम उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जिसपे मैंने अंडरलाइन किया है, आप अपनी कॉपी पे भी अंडरलाइन कर लें ताकि इस टॉपिक के बारे में आपको पता लगे कि हम साउंड ऑफ CH, जिस साउंड में, जिस अल्फाबेट में CH का प्रयोग किया जाता है, हम आज उसके बारे में पढ़ रहे हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं। आप इसके बाद हम देखेंगे CHEER, ओके, चार्ट लिखेंगे CHART, चार्ट। ओके, ये कुछ हमारे कुछ लाइन्स हैं, हमने ब्लैक बोर्ड पे ड्रॉ किए हैं, तो आप इसे अच्छी तरह से याद कर लें और लिख लें अपनी कॉपी पे। थैंक यू।